डेली टेस्टी रेसिपी देखने और सीखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल हंसिका किचन को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। नमस्कार, हंसिका किचन में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे कद्दू की पूड़ियाँ। इसके लिए हमने 2 कप आटा ले लिया है। पूड़ियाँ तलने के लिए तेल, 1 कप कद्दू, इसको हमने छिलका उतार के मोटे टुकड़ों में काट लिया है। 1 हरी मिर्च बारीक कटी हुई, 1 टुकड़ा अदरक का बारीक कटा हुआ, 4 चम्मच बेसन, 1 चम्मच अजवाइन, हरा धनिया, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। सबसे पहले हम कुकर ले लेंगे, इसमें डाल देंगे कद्दू और 1 गिलास पानी। इसको 2 सीटी आने तक उबाल लेंगे। कद्दू को हमने 2 सीटी आने तक उबाल लिया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। एक बर्तन में निकाल लेंगे इसको। अब हम एक चमचे से इसको मैश कर लेंगे। इस तरह से। अब हम आटा माड़ के तैयार करेंगे। आटे में डालेंगे 4 चम्मच बेसन, कद्दू, हरी मिर्च, अदरक, अजवाइन, नमक और लाल मिर्च का पाउडर, हरा धनिया, थोड़ा सा तेल, 1 चम्मच करीब तेल डालते हैं। मिला लेंगे सारी चीज़ों को। थोड़ा सा पानी डाल के इसको आटे को मार लेंगे। आटा हमारा मड़ के रेडी हो गया है। इसमें हमें पानी की आवश्यकता बहुत कम पड़ी है, केवल 2 चम्मच इसमें पानी लगा है। बाकी इसको हमने कद्दू के पानी से ही मार लिया है। इसे 5 मिनट ढक के रखेंगे। 5 मिनट हमने आटे को रेस्ट करने को छोड़ा था। अब हम पूड़ियाँ बनाएंगे। एक बार एक सा कर लेते हैं आटे को। छोटी लोई बनाएंगे। लोई में थोड़ा सा तेल लगाएंगे और बेल लेंगे इसको। इस तरह से। एक कढ़ाई में हमने तेल गरम कर लिया है पूड़ी तलने के लिए। तेल को गरम होने देंगे। तेल हमारा गरम हो गया है, तो हम इसमें डालेंगे पूड़ी। और डाल देंगे।
पूरी हमारी सिक गई है अच्छी तरह से। इनको उतार देंगे, टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। इसी तरह से हम सारी पूड़ियाँ बना देंगे। कद्दू की पूड़ियाँ हमारी बनके रेडी हो गई हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।